एक सुहानी सुबह अली अपने घर के पास वाले बगीचे में टहल रहा था। उसे फूलों की खुशबू और तितलियों को उड़ते देखना बहुत अच्छा लगता था। अचानक उसे एक मीठी सी आवाज सुनाई दी। हेलो अली। अली ने इधर उधर देखा तो एक छोटा नीला पंछी पेड़ की डाल पर बैठा था। अली हैरान होकर बोला, क्या तुमने बात की? पंछी ने सिर हिलाया और कहा, हाँ, लेकिन मैं अपना घर भूल गया हूं। अली मुस्कुराया और बोला, चिंता मत करो, मैं तुम्हें घर पहुंचाने में मदद करूंगा।